दोस्तों आज हमारे पास है निसान सानी। इसमें मसला क्या है, इसका इंजन का लाइट नहीं आ रहा है और स्कैनर से कम्युनिकेट भी नहीं हो रहा है, तो और ये स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। तो अभी इग्निशन स्विच ऑन है, इंजन लाइट नहीं आ रहा है और गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। तो इसमें मैंने 3-4 कंप्यूटर चेंज किए हैं, लेकिन फिर भी सेम ही मसला है। तो हम अब आज इस वीडियो में बताएंगे कि इसका जो इग्निशन रिले है उसका लोकेशन बताएंगे और इसमें जो फॉल्ट है उसके बारे में बात करते हैं कि फ़ॉल्ट कहाँ पे निकला है। ये ECM है, ये दूसरा ECM मैंने लगाया। ये ECM इसका अपना गाड़ी का है, ये मैंने चेंज किया, लेकिन फिर भी सेम प्रॉब्लम है, इंजन का लाइट नहीं आ रहा है। तो इसमें जो मैंने चेक किया और इसमें जो फॉल्ट निकल आया है, तो यहाँ पे इग्निशन रिले का लोकेशन है। तो इस वीडियो का मकसद है कि मैं आपको बताऊं कि आप लोगों को कि इग्निशन रिले का लोकेशन कहाँ है। तो ये इग्निशन रिले का लोकेशन है, इसमें फॉल्ट निकला है। अभी हम इसको चेंज करेंगे। अगर आपके पास भी ऐसा मसला है तो सबसे पहले आपने इग्निशन रिले को चेक करना है। इसका इग्निशन रिले ब्लो और फैन के साथ अटैच आता है। तो हमने अभी इसका इग्निशन रिले चेंज किया, दूसरा रिले लगाया। अभी देखते हैं इंजन का लाइट आता है कि नहीं। तो मैंने इग्निशन स्विच, इंजन का लाइट आ गया है, तो गाड़ी भी अभी बिल्कुल स्टार्ट हो जाएगा, उम्मीद है। तो यही मसला था, कभी कभी एक छोटा मसला आता है इतना बड़ा मसला बना देता है, क्योंकि इसके ऊपर कोई लिखा नहीं है। इसका डायग्राम भी बहुत मुश्किल से मिलता है, डायग्राम भी नहीं है, कहीं पे भी डायग्राम नहीं मिलता है। तो इसका इग्निशन रिले कंप्यूटर से ऑन हो रहा था, लेकिन इसके अंदर शॉर्ट था, रिले के अंदर। वीडियो देखने का शुक्रिया।